अच्छे दिनों तक पहुंचने के लिए अक्सर बहुत बुरे दिनों से गुजरना पड़ता है। दुनिया को सिर्फ तुम्हारी आज की चमक दिखती है, पर उन्हें क्या पता तुमने कितनी अंधेरी रातें काटी हैं। हर ठोकर तुम्हें गिराने के लिए नहीं आती, बल्कि तुम्हें कल के लिए और मजबूत बनाती है। इसलिए मुश्किल वक्त में कभी हौसला मत हारना, क्योंकि सूरज भी वही चमकता है जो रात से लड़ता है।